कैसे हो आप सब। आई होप यू आर वेल। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ग्लो का काढ़ा। जब हमें जैसे आजकल कोरोना का दौर चल रहा है तो हमें कोरोना, बहुत सारे लोगों को कोरोना पॉजिटिव हो रहे हैं, उसके कारण हमें फीवर, कोल्ड एंड कफ हो रहा है। इसके लिए हमें ग्लो का काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ग्लो में क्या होता है, ग्लो में इम्यूनिटी बूस्टर होता है। इम्यूनिटी बूस्टर हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है तो और हमें इन बीमारियों से लड़ने की ताकत बख्शता है। अब ग्लो क्या आती है, ग्लो देखिए, ग्लो की ऐसी डंडी होती है। मेरे तो घर में लगा हुआ है प्लांट। अगर आपके घर पे नहीं है तो आप के आसपास किसी के घर से अवेलेबल करवा सकते हैं। तो ऐसी इसकी लीफ होती हैं, बहुत छोटी है, इससे भी बड़ी होती हैं। आप लीफ का भी काढ़ा बना सकती हो और इस डंडी का भी काढ़ा बना सकते हैं ऐसे, लेकिन ये हरी होनी चाहिए। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं हो तो आपके पास जो भी लोकल आपकी मार्केट है, वहाँ पर सारी की जो भी शॉप है वहाँ से आप ले सकती हो। और मैं आज को आपको बनाना सिखा रही हूँ ग्लो का काढ़ा। क्या क्या चाहिए, कुछ इसकी लीफ और इसकी ऐसी डंडी और एक लेमन ले लो। अगर आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट, अगर आपको ज़्यादा कड़वा लगता है तो थोड़ा लेमन और थोड़ा हनी डाल लो, डाबर हनी, ठीक है। और इसके आप बनाने की इसकी थोड़ी सी लौंग की, बहुत गर्मी है हम इसलिए ज़्यादा नहीं लेंगे। अब हम पूरा एक गिलास वाटर, एक गिलास वाटर को हम पैन में डालेंगे और गैस ऑन कर देंगे। अब जैसे हमने एक गिलास वाटर लिया है, इसका हमने 4th पार्ट यूज़ करना है, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले हम लीफ डाल देंगे और ये जो हमने डंडी ली है इसको ऐसे इसके ऊपर से उतार देना। इसका ग्रीन पार्ट यूज़ करना हमने, इसके ऊपर से वाला सारा छिलका उतार देना हमने, इसको उतार देंगे और इसको अच्छे से इसमें पीस लेंगे। इसको अब इसमें डाल देंगे, ठीक है। अब जो हमने थोड़े लौंग लिए थे, लौंग लिए थे, इसको भी इसमें डाल देंगे, ठीक है। अब इसको हम इसको बॉईल होने देंगे 5-10 मिनट, जब तक हमारे ये जो वाटर हमने 1 गिलास लिया है इसका 4th पार्ट नहीं हो जाता। 1/4 पार्ट फोर्थ पार्ट यूज़ करना है हमने इसका, ठीक है। उसके साथ आप लेमन चाहे डाल लो, चाहे डाबर हनी डाल लो। अब 10 मिनट इसको बॉईल होने देते हैं। चुका है, ठीक है। इसका कलर भी इसने छोड़ दिया है अभी इसमें। तो हम क्या करेंगे, अब इसको थोड़ी देर, अब 5 मिनट हो चुके हैं कंप्लीट और मैं ये वाला कावा इस गिलास में डालूंगी। देखो इसने कितना अच्छा कलर दे दिया है ना, ग्रीन ग्रीन अपना, ठीक है। पीने में भी अगर मैं तो इसको लेमन और हनी डालकर पीती हूँ, मेरा बेटा भी पी लेता है। अच्छा, हमें तो ऐसे ही टेस्ट लगता है और अच्छा टेस्ट आता है इसका। अब मैं इसमें थोड़ा लेमन डालूंगी और मैंने लेमन निकाल कर रख लिया था। 1 स्पून ऑफ लेमन डाल दूंगी मैं इसमें, डाल दूंगी 1/4 स्पून, बस थोड़ा सा, ठीक है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये मेरा कावा बन चुका है। इसको मैं किसी छोटे गिलास में निकाल लेती हूँ, गिलास बड़ा हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छा कलर दे रहा है।
इसका अपना अच्छा कलर आ रहा है एक। चलो ये मेरा काढ़ा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं इसको पीकर टेस्ट करूँगी और आपको बताऊँगी। बहुत टेस्टी है, आप भी पिए। मैंने अपने बेटे के लिए भी बनाया है, उसको भी देती हूँ। चलो आप भी ट्राई करो। टेस्टी है, वो बोल रहा है बहुत टेस्टी है जगह। हेलो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी, और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब बटन को ग्रे कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये काढ़ा कैसा लगा।